सर वही गाड़ी है सर, वही गाड़ी। हाँ रोक रोक रोक। अरे क्या हुआ भाई? गाड़ी जब्त होगी गाड़ी। अरे ऐसे कैसे जब्त होगी भाई? आप लोग थोड़ी पुलिस वाले हो। अरे भैया पुलिस वाले नहीं है, फाइनेंस कंपनी वाले हैं। अरे भैया मुझे क्या पता, मुझे तो दहेज में मिली है गाड़ी। दादा 5 महीने से किस्तें बाउंस है गाड़ी की। ससुर को फोन लगाओ अपने। हाँ ससुर जी। दामाद जी, ये जो आपने गाड़ी दी थी, ये कैश में दी थी या फाइनेंस करवाई थी? फाइनेंस करवाई थी बेटा। फाइनेंस करवाई थी तो इसके किस्तें नहीं भरी क्या? बेटा दहेज में गाड़ी देने की बात हुई थी, किस्त बनने की थोड़ी।